So hello guys, welcome back on my YouTube channel Learn with Fun Biology. So previous वीडियो में मैंने आपको बताया था वेरिकोज वेन के बारे में. So वेरिकोज वेन क्या होती है? ऐसी वेन जो कि डायलेटेड एंड टॉर्चुअस हो जाती हैं उनको हम बोलते हैं वेरिकोज वेन. मेनली वेरिकोज वेन्स हमारे लोअर लिम्स में होती हैं और कॉमन होती है इन द फीमेल्स. ओके, सो आज हम समझेंगे अबाउट द फिजिकल एग्जामिनेशन कि अगर एज अ डॉक्टर या फिर एज अ स्टूडेंट आप ये वीडियो देख रहे हो तो क्या क्या फिजिकल एग्जामिनेशन आपको करनी है, आज हम वो डिस्कस करने वाले हैं. सो फिजिकल एग्जामिनेशन जब भी हम किसी पेशेंट का करेंगे तो हमें 4 चीजें देखनी होती हैं: इंस्पेक्शन, पैल्पेशन, परकशन एंड ऑस्कल्टेशन. ओके, सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगी अबाउट द इंस्पेक्शन. इंस्पेक्शन का मतलब क्या होता है? जब हम किसी को सिर्फ देख के कुछ चीजें आइडेंटिफाई कर रहे हैं, कुछ चीजें समझ रहे हैं, तो उसको हम बोलेंगे इंस्पेक्शन विदाउट टच. ठीक है, सिर्फ इंस्पेक्ट करना है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल नोट विच वेन हैज बीन वेरिकोज्ड. सबसे पहले हम ये नोट करेंगे कि कौन सी वेन वेरिकोज्ड है, क्योंकि हमारे लेग में 2 वेन्स होती हैं, लॉन्ग सेफिनस वेन एंड शॉर्ट सेफिनस वेन. सो अब हमें फाइंड आउट करना है कि लॉन्ग सेफिनस वेन वेरिकोज्ड हुई है या शॉर्ट या फिर दोनों ही हो गई है. ठीक है, तो पहला लॉन्ग सेफिनस वेन अगर इन्वॉल्व है या वेरिकोज्ड है तब क्या चीजें देखने को मिलेंगी, क्या इंस्पेक्शन हमें करना है. सो लार्ज वेनस ट्रंक सीन ऑन द मीडियल साइड ऑफ द लेग. तो सबसे पहले मैं ये बता देती हूँ व्हाट इज द मीडियल साइड ऑफ द लेग. तो देखो हमारी बॉडी का जो ये वाला पार्ट है, जैसे कि ये जो इधर वाली साइड है, ये मेरा अंगूठा है और इस अंगूठे से जो इधर साइड है दिस इज द मीडियल साइड. ये वाली साइड होती है लेटरल साइड. सो अगर लॉन्ग सेफिनस वेन इन्वॉल्व है या फिर वेरिकोज्ड है तो हमें क्या देखने को मिलेगा, एक लार्ज वेनस ट्रंक देखने को मिलेगा ऑन द मीडियल साइड ऑफ द लेग, जो कि स्टार्ट होगा इन फ्रंट ऑफ मीडियल मेलियोलस. सो मीडियल मेलियोलस से स्टार्ट होगा. मीडियल मेलियोलस क्या होता है? इट इज अ बोनी प्रोमिनेंस. ठीक है, एक लेटरल मेलियोलस होता है, एक मीडियल मेलियोलस होता है. सो जो मीडियल मेलियोलस है वहां से स्टार्ट होगा ये वेनस ट्रंक, वो जाएगा टू द मीडियल साइड ऑफ द नी. ठीक है, नी तक जाएगा एंड आफ्टर दैट वो जाएगा टू द मीडियल साइड ऑफ द थाई और उसके बाद वो सेफिनस ओपनिंग तक अपवर्ड्स रहेगा, मतलब कि सेफिनस ओपनिंग तक जाएगा. ठीक है, अगर आपको सेफिनस ओपनिंग वगैरह ये सब नहीं पता है तो इसके लिए आपकी जो एनाटमी है वो अच्छी होनी चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि एनाटमी में आपने ये सारी चीजें पढ़ी होंगी अबाउट द वेन्स. ठीक है, तो अगर नहीं पढ़ा है तो एनाटमी अच्छे से पढ़ना शुरू कर दो सर्जरी के लिए. तो लॉन्ग सेफिनस वेन का कंप्लीट हो गया. सेकेंड हम बात करेंगे शॉर्ट सेफिनस वेन के बारे में. सो डायलेटेड वेनस ट्रंक इज सीन इन द लेग फ्रॉम बिहाइंड द लेटरल मेलियोलस. अगर लॉन्ग सेफिनस वेन इन्वॉल्व है तो मीडियल मेलियोलस दिखेगा. ठीक है, और अगर शॉर्ट सेफिनस वेन इन्वॉल्व है तो लेटरल मेलियोलस से स्टार्ट होगा अपवर्ड्स इन द पोस्टीरियर एस्पेक्ट ऑफ द लेग. पोस्टीरियर एस्पेक्ट क्या होता है? अब देखो ये वाली साइड जो, सॉरी मैं पैर से बताती हूँ आपको, ये वाली साइड जो है दिस इज द एंटीरियर साइड और इसके पीछे जो है दिस इज द पोस्टीरियर साइड. ठीक है, ये जो है ये पीछे जो है दिस इज द पोस्टीरियर साइड. सो ये जो अगर शॉर्ट सेफिनस वेन है इफ इट इज इन्वॉल्व तो क्या होगा, पोस्टीरियर एस्पेक्ट ऑफ द लेग एंड एंड्स इन द पॉप्लिटियल फोसा. पॉप्लिटियल फोसा क्या होता है? जैसे हमारे एल्बो में होता है क्यूबॉइटल फोसा. मैंने क्यूबॉइटल फोसा से रिलेटेड एक वीडियो बनाया हुआ है, अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड है, क्योंकि एनाटॉमी का लेक्चर है तो जरूर देख लेना. सो व्हाट इज क्यूबॉइटल फोसा? दिस इज द क्यूबॉइटल फोसा, जो कि हमारी जो एल्बो जॉइंट होता है उसके इधर होता है. ठीक है, वैसे ही जो हमारा नी जॉइंट होता है, आई विल टेल यू, जैसे कि मान लो दिस इज माय नी जॉइंट और नी जॉइंट के जो पोस्टीरियर होगा यहाँ पर होगा दिस इज द पॉप्लिटियल फोसा. तो ये जो शॉर्ट सेफिनस वेन अगर इन्वॉल्व है तो हमें वेनस ट्रंक कहाँ तक देखने को मिलेगा? पॉप्लिटियल फोसा तक. तो हमने पहली चीज समझ ली कि कौन सी वेन इन्वॉल्व है. अगर दोनों इन्वॉल्व होंगी तो हमें दोनों चीजें देखने को मिलेंगी. इट्स क्लियर? नाउ नेक्स्ट हम देखेंगे कि स्वेलिंग तो नहीं है. सो स्वेलिंग जो है वो लोकलाइज्ड भी हो सकती है और जनरलाइज्ड भी हो सकती है. लोकलाइज्ड कब होगी? ड्यू टू सुपरफिशियल थ्रोम्बोफेल्विटिस. ठीक है, सो थ्रोम्बोफेल्विटिस क्या है ये मैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगी, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हमें पैथोलॉजी में बहुत सारी जगहों पर देखने को मिलता है. नाउ
जनरलाइज स्वेलिंग क्या होती है? ड्यू टू डीप वेन थ्रोम्बोसिस, डीवीटी की वजह से जनरलाइज स्वेलिंग हमें देखने को मिलेगी। नाउ नेक्स्ट, फोकस ऑन द स्किन। अब इन सबको समझने के लिए हमें कुछ टच तो नहीं करना पड़ेगा पेशेंट को, हम सिर्फ देख के बता सकते हैं। सो स्किन में पहले हम स्किन का कलर देखेंगे। अगर स्किन का कलर रेड है तो क्यों है? ड्यू टू सुपरफिशियल थ्रोम्बोफिलेबिटिस। अगर व्हाइट है स्किन तो इट इज ड्यू टू व्हाइट लैक और पीएडी, फ्लेग्मेसिया अल्बा, और अभी मैं इसका एक वर्ड भूल गई हूँ, फ्लेग्मेसिया अल्बा डोलेंस। हाँ, डोलेंस। ऐसे बहुत सारे डिफरेंस नेम आपको देखने को मिलेंगे अगर आप अच्छे से एस दास की क्लिनिकल सर्जरी पढ़ते हो तो, ठीक है। सो व्हाइट कलर का स्किन हमें मिलेगी अगर व्हाइट लेग होगा या पीएडी होगा। स्वेलिंग ड्यू टू एक्सेसिव एडिमा और लिम्फेटिक ऑब्स्ट्रक्शन। तो यहाँ पर स्वेलिंग क्यों हो रही है? ड्यू टू द एक्सेसिव एडिमा, एडिमा ज्यादा हो गया है, लिम्फेटिक ऑब्स्ट्रक्शन हो गया है, जिसकी वजह से व्हाइट मिलेगा। नेक्स्ट, अगर ब्लू कलर की स्किन देखने को मिलती है दैट मीन्स ड्यू टू डीप वेन थ्रोम्बोसिस। इसको हम बोलते हैं फ्लेग्मेसिया क्यूरेला डोलेंस, ठीक है। जैसे इसका था अल्बा, सो व्हाइट चीज जहां पर आती है ना वहां पर हम यूज करते हैं अल्बा वर्ड, ठीक है। सो ये था फ्लेग्मेसिया अल्बा डोलेंस, ये है फ्लेग्मेसिया क्यूरेलिया डोलेंस, ठीक है। तो ये सारे नेम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिर भी एक बार आप पढ़ लो। नाउ नेक्स्ट, ऑन द फोकस ऑन द टेक्सचर, की जो स्किन है उसका टेक्सचर किस तरीके का होगा। सो स्ट्रेच्ड और शाइनी, अगर स्ट्रेच्ड और शाइनी स्किन हमें देखने को मिल रही है पेशेंट की दैट मीन्स इट्स ड्यू टू एडिमा फॉलोइंग डीवीटी। डीवीटी क्या थी? डीप वेन थ्रोम्बोसिस। नेक्स्ट, एक्जिमा अगर देखने को मिल रहा है तो एक्जिमा कहां पर मेनली देखने को मिलेगा? ऑन द मीडियल मेडियोलस, मतलब कि लॉन्ग सेफिनस वेन इन्वॉल्व होगी। या फिर अल्सर हो सकता है स्किन पर क्योंकि वहां पर सही से ब्लड सप्लाई नहीं होगी, वहां पर कोई स्कार बन सकता है। लॉस ऑफ हेयर ऑफ टोज, जो टोज है उसके हेयर्स लॉस हो जाएंगे। एंड नेल ब्रिटलनेस होने लगेगी, मतलब कि नेल्स जो है वो टूटने लगेंगे, ब्रिटलनेस होने लगेगी ड्यू टू क्रोनिक वेरिकोसिटी। बहुत लंबे टाइम से वेरिकोसिटी है, इसकी वजह से जो नेल्स वगैरह हैं वो ब्रिटल हो जाएंगे और लॉस ऑफ हेयर हो जाएगा। टोज के जो टोज पर लॉस हेयर्स होते हैं उनका लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गई बेसिक बात अबाउट द इंस्पेक्शन, ठीक है। और भी थोड़े से पॉइंट्स हैं, दैट इज द इम्पल्स ऑन कफिंग, जो कि हम अच्छे से पढ़ते हैं जब हम पढ़ेंगे पैल्पेशन, ठीक है। सो इम्पल्स ऑन कफिंग जिसको हम बोलते हैं मॉरिसे टेस्ट। पेशेंट शुड बी आस्क्ड टू कफ, नोटेड इम्पल्स ऑन कफिंग एट सेफिनस ओपनिंग, मतलब कि सिफेना वेरिक्स, जहां पर सेफिनस ओपनिंग होती है। देखो अगर आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा दैट व्हाट इज सेफिनस ओपनिंग तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं इस पे एक अलग से वीडियो बना दूंगी क्योंकि ये अनाटमी का टॉपिक है, सर्जरी का टॉपिक नहीं है, ठीक है। तो सेफिनस ओपनिंग पर हमें अपने फिंगर्स रख के फील करना होगा कि कोई इम्पल्स तो नहीं आ रहा है जब पेशेंट कफ कर रहा है। तो इस तरीके से जब हम पेशेंट से कफ करवाते हैं और इम्पल्स चेक करते हैं तो उस टेस्ट को हम बोलते हैं मॉरिसे टेस्ट। क्लियर? नाउ पैल्पेशन में बहुत सारे आपके सामने टेस्ट आएंगे, इसके नाम मैंने देखो इतने सारे लिखे हुए हैं, बट ये टेस्ट जो है ये आप तभी समझोगे जब आप खुद से डीपली सेल्फ स्टडी करो। मैं ऐसे आपको अगर कुछ भी इंपॉर्टेंट होगा तो मैं बता दूंगी, अदरवाइज इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप खुद से सेल्फ स्टडी कर लो, ठीक है। एज अ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आपको काफी चीजें बता दी अबाउट द वेरिकोज वेन। तो चलो इनके नाम पढ़ लेते हैं कि पैल्पेशन में हमें कौन कौन से टेस्ट करने हैं जो कि आप खुद अपनी बुक से पढ़ सकते हो। सो दिस इज द ब्रॉडी ट्रेंडनबर्ग टेस्ट, टॉर्निकेट टेस्ट, पर्थस टेस्ट एंड पर्थस टेस्ट जो कि मॉडिफाइड है। तो ये बहुत सारे टेस्ट हैं जो कि आप खुद पढ़ लेना, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। नाउ द ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन क्या होगा? इंपॉर्टेंस ऑफ ऑस्कल्टेशन इज लिमिटेड टू आर्टेरियोवेनस फिस्टुला। मैंने आपको आर्टेरियोवेनस फिस्टुला के बारे में बताया था, इफ यू रिमेंबर। आर्टेरियोवेनस फिस्टुला का मतलब होता है इट इज द ओपनिंग बिटवीन द आर्टरी एंड द वेन्स। जब आर्टरी और वेन इन दोनों के बीच में ओपनिंग हो जाती है एक दूसरे के लिए तो उसको हम बोलते हैं आर्टेरियोवेनस फिस्टुला। तो वहां पर हमें ऑस्कल्टेशन करके चेक करना होता है, ठीक है। वेयर आर कंटिन्यूअस मशीनरी मरमर, क्योंकि वहां पर जो साउंड आएंगे ना हम ऑस्कल्टेशन के थ्रू देखेंगे तो वहां पर एक मशीनरी मरमर की साउंड आती है, ठीक है। ऑस्कल्टेशन का मतलब क्या होता है? मतलब कि हम स्टेथोस्कोप लगा के सुनते हैं, दिस इज ऑस्कल्टेशन, ऑस्कल्टेट करना।
तो नेक्स्ट द रीजनल लिम्फ नोड्स। तो लिम्फ नोड्स को चेक करना है तो कौन से लिम्फ नोड्स चेक करेंगे? इन्ग्वाइनल लिम्फ नोड्स। बहुत सारे लिम्फ नोड्स होते हैं हमारी बॉडी में, डिफरेंट टाइप के ग्रुप्स होते हैं लिम्फ नोड्स के। सो अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड है लिम्फ नोड्स के बारे में जानने के लिए तो मुझे कमेंट सेक्शन बता देना, उसका भी वीडियो बन जाएगा, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, अगर हमें लग रहा है पेशेंट वेरिकोज वेन का है तो हम इन्ग्वाइनल लिम्फ नोड्स को चेक करेंगे। और इन्ग्वाइनल लिम्फ नोड्स तब इनलार्ज होंगे जब वहां पर कोई वेनस अल्सर हो गया होगा, या फिर जो वेनस अल्सर है वो इन्फेक्टेड हो गया होगा। जो वेनस अल्सर बना हुआ है ड्यू टू द वेरिकोसिटी, क्योंकि क्रोनिक हो रही है, धीरे धीरे टाइम बढ़ता जा रहा है वेरिकोसिटी का, तो उसकी वजह से अल्सर बन जाएगा। और अगर वो इन्फेक्टेड हो गया है तो उसकी वजह से हमें जो इन्ग्वाइनल लिम्फ नोड्स हैं वो इनलार्ज मिलेंगे, ठीक है। सो ये था छोटा सा एक लेक्चर अबाउट द वेरिकोज वेन, एंड आई होप कि पसंद आया हो आप सबको, क्योंकि इसमें मैंने काफ़ी इजी तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश की। बस मैंने पैल्पेशन ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया, बिकॉज दिस इज अ क्लिनिकल, ये आप ऐसे थ्योरी से नहीं समझ सकते। इससे बेटर है कि आप कहीं पर सीखो, जाके डॉक्टर से सीखो, क्योंकि ये सारे टेस्ट सिर्फ याद करने के लिए होते हैं। अदरवाइज जो इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि ये मॉरिसेट टेस्ट है, दिस इज इंपॉर्टेंट, तो उसके बारे में आपको बता दिया किस तरीके से होगा। सो गाइज, अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है, इसमें मैंने आपको बताया था अबाउट द बेसिक विच इज रिलेटेड विद द वेरिकोज वेन, तो उसको भी जरूर देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। अदरवाइज मैंने एक सर्जरी की अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, क्योंकि सर्जरी के मैंने काफी टॉपिक्स अभी तक कवर करवा दिए हैं, तो उसको भी जरूर देख लेना। टिल देन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, एंड लाइक द वीडियो।